नमस्कार दोस्तों, आज इस वीडियो में आपको बताएंगे सरायकाले का हजरत निजामुद्दीन मेट्रो स्टेशन से टिकरी बॉर्डर मेट्रो स्टेशन कैसे पहुंचे। सरायकाले का हजरत निजामुद्दीन मेट्रो स्टेशन पिंक लाइन पे पड़ता है और टिकरी बॉर्डर मेट्रो स्टेशन आपका ग्रीन लाइन पे पड़ता है। सरायकाले का हजरत निजामुद्दीन मेट्रो स्टेशन से आपको मेट्रो पकड़नी है प्लेटफॉर्म नंबर 1 से, जो आपकी मयूर विहार 1 की तरफ जारी होगी। जैसे आप मेट्रो पकड़ेंगे आपका अगला स्टेशन आएगा मयूर विहार 1। मयूर विहार 1 आपका इंटरचेंज स्टेशन है पिंक लाइन और ब्लू लाइन का। मयूर विहार 1 से आपको मेट्रो पकड़नी है प्लेटफॉर्म नंबर 2 से, जो आपकी द्वारका की तरफ जारी होगी। जैसे आप मेट्रो पकड़ेंगे आपका अगला स्टेशन आएगा अक्षरधाम, यमुना बैंक, इंद्रप्रस्था, प्रगति मैदान, मंडी हाउस, बाराखंबा, राजीव चौक, आरके आश्रम मार्ग, झंडे वलान, करोल बाग, राजेंद्र प्लेस, पटेल नगर, शादीपुर और उसके बाद आएगा कीर्ति नगर। कीर्ति नगर आपका इंटरचेंज स्टेशन है ब्लू लाइन और ग्रीन लाइन का। कीर्ति नगर से आपको मेट्रो पकड़नी है प्लेटफॉर्म नंबर 3 से, जो आपकी ब्रिगेडियर होशियार सिंह की तरफ जारी होगी। जैसे आप मेट्रो पकड़ेंगे आपका अगला स्टेशन आएगा सतगुरु राम सिंह मार्ग, अशोक पार्क मेन, पंजाबी बाग, शिवाजी पार्क, मादीपुर, पश्चिम विहार ईस्ट, पश्चिम विहार वेस्ट, पीराघरी, उद्योग नगर, महाराजा सूरजमल स्टेडियम, नांगलोई, नांगलोई रेलवे स्टेशन, राजधानी पार्क, मुंदका, मुंदका इंडस्ट्रियल एरिया, घेवर मेट्रो स्टेशन, टिकरी कलन, टिकरी बॉर्डर। जो आप डिस्टेंस कवर करेंगे मेट्रो के अंदर वो 42.4 किलोमीटर। जो आपका फेयर लगेगा वो लगेगा 60 रुपये। जो आप समय बिताएंगे मेट्रो के अंदर वो 73 मिनट। जो आप इंटरमीडिएट स्टेशन कवर करेंगे वो होंगे 33।